हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ शेली एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। बच्चों की जब सर्दी खांसी होती है तब बच्चे कितनी चुप सा हो जाता है ना ठीक से खेलता है, ना ठीक से खाता है और ना ही ठीक से सो पाता है। हम माएँ भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं बच्चों को लेकर। हम बड़े को जब सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है तब हम तो जल्दी वो गार्गल कर लेते हैं या तो फिर स्टीम ले लेते हैं। पर सोचो जो बच्चे एकदम छोटा है, जो गार्गल भी नहीं कर सकता है और स्टीम भी नहीं ले पाता है, उन बच्चों को कितनी ज़्यादा परेशानी होती होगी। तो मैं आज ये वीडियो में 10 ऐसी घरेलू नुस्खे के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ जिससे शायद आप लोगों को कुछ हेल्प हो सके और आप ये शुरू से ही अप्लाई करोगे ना तो शायद आपको डॉक्टर के पास भागना ना पड़े। तो बिना देर के शुरू करते हैं आज के वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये बोलना चाहूँगी, आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, वीडियो के रिलेटेड नोटिफिकेशन ऐसे आपको मिलती रहेगी। तो बिना देर के शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला जो नुस्खा है वो है, जब भी बच्चों का सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है, अब बच्चों को सुलाने के टाइम पे एक साइड करके सुलाइए। चाहे आप लेफ्ट साइड चाहे आप राइट साइड करके सुलाइए। तो क्या होता है, एक साइड में अगर बच्चा सोएगा ना तो उसका एक नाक खुला रहता है। अगर वो सीधा मुँह करके सोता है तो फिर वो नाक में जो कंजेशन है वो फंसा रहेगा और वो ठीक से सांस नहीं ले पाएगा। तो आप जब भी सुलाओगे बेबी को राइट या लेफ्ट साइड करके सुलाना, क्योंकि एक नाक खुला रहेगा तो उसको सोने में भी थोड़ी सी आराम मिलेगी। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, आधे कप मस्टर्ड ऑयल लो, उसको थोड़ा सा हीट दो और उसमें 4-5 वो गार्लिक की कलियाँ है वो डाल दो और थोड़ी सी कलंजी डाल दो। जैसे ही वो लहसुन की कलियाँ जैसे ही ब्राउन होने लगता है, आप क्या करो, गैस को ऑफ करके वो ऑयल को थोड़ा सा ठंडा कर लो। हल्का गरम वो ऑयल को हाथली में ऐसे की रब करके बेबी की चेस्ट में, पीठ में और हाथ और पैर में अच्छे से उसको मालिश करो और फिर उसको गर्म कपड़े पहना दो, मोजे पहना दो। जितनी वो शरीर में रहेगा ना वो ऑयल, वो गर्माहट उसको महसूस होगी और इससे क्या होगा, वो जितनी भी बलगम जमा हुआ होता है वो जल्दी गल के वो पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाएगा। और आप ऐसे सिंपल मस्टर्ड ऑयल जो होता है उसको हीट करके भी आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट क्या कर सकते हो, जैसे ही आपने वो मालिश कर दिया उसके बाद क्या कर सकते हो, एक आयरन को आप हीट करो, फिर एक कॉटन की एक क्लॉथ लो और आयरन की मदद से वो कॉटन की क्लॉथ को थोड़ा सा गर्म कर लो। फिर उसको बेबी की चेस्ट पे और बैक साइड पे धीरे करके उसको सिकाई करो। इससे क्या होती है, बेबी के शरीर में गर्माहट महसूस होती है और सेम काम करता है, खांसी को क्या करता, सर्दी को क्या करता है, जितनी भी बलगम जमा हुआ होता है उसको क्या करता है, गला के वो पॉट के थ्रू उसको बाहर निकाल देता है। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, अगर बेबी को फीवर है तो फिर उसको आप सिंपल बात मत दीजिए, उसको स्पॉन्ज बात दीजिए। पहले उसका जो सर है उसको अच्छे से आप धो लीजिए, फिर एक टॉवल को गर्म पानी में भिगो के अच्छे से उसका बॉडी जो है वो उसको पोंछ लीजिए। तो ऐसे आप उसको स्पॉन्ज बात दीजिए। नेक्स्ट आप एक काम कर सकते हो, अगर आपका बच्चा बड़ा है वो स्टीम ले सकता है तो उसको स्टीम दीजिए। अगर नहीं स्टीम ले सकता है तो फिर आप बाथरूम में, अगर आपके पास गीज़र की ऑप्शन है तो फिर आप गीज़र को ऑन करके पानी को अच्छे से गर्म कर लीजिए, फिर नल को खुला छोड़ दीजिए और वो खुले नल से गर्म पानी का जो भाप निकलेगा वो बाथरूम में थोड़ी देर रखोगे आप तो बाथरूम में थोड़ा सा गर्म रहेगा। वैसे आप बेबी को बाथरूम में ले जाओ, डोर क्लोज कर दो और थोड़ी देर वहाँ पे रुको। तो क्या होता है वो जो नल के पानी में जितनी भी स्टीम निकलती है उससे भी बेबी का वो स्टीम ले सकता है और वो उससे थोड़ा सा हेल्प हो सकता है और उसका जो कितनी भी कंजेशन है वो थोड़ा सा रिलीफ हो सकता है। अगर आपके पास गीज़र का ऑप्शन है तो फिर आप ये काम कर सकते हो। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, काढ़ा बना सकते हो। जैसे हम लोग घर में बनाते हैं, क्या करते हैं एक कप पानी लो, उसमें क्या करते हैं 5-6 तुलसी की पत्ते डाल देते हैं और 2 जो तेज पत्ता है वो डाल देते हैं। उसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल देते हैं और मिश्री अगर हो, ताल मिश्री हो तो फिर ताल मिश्री भी डाल देते हैं। ताल मिश्री बहुत अच्छा होता है इस टाइम, सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है। आप चाहो तो ये यूज़ कर सकते हो। ऑलरेडी मैं ताल मिश्री के ऊपर एक वीडियो बना चुकी हूँ, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हो।
तो आप नेक्स्ट क्या कर सकते हो, वो ऐसे गरम करके ना फिर उसको छान लो, उसको थोड़ा सा गरम गरम ही बेबी को पिला दो। और चाहो तो आप हनी यूज़ कर सकते हो। अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है तो फिर आप हनी यूज़ करो, वरना हनी मत यूज़ करना। आप नेक्स्ट आप सिंपल बेबी को हनी भी खिला सकते हो, आधे चम्मच हनी भी उसको चटा सकते हो, ताकि क्या होता है सर्दी खांसी में उसको आराम मिल सकती है। नेज़ो क्लियर बोलकर एक ड्रॉप आती है, पहले भी मैं वीडियो में बता चुकी हूँ। वो वाला जो ड्रॉप होता है वो बस कुछ नहीं होता है, सॉल्ट एंड वाटर का एक मिक्सचर टाइप सा होता है। एक एक ड्रॉप करके एक एक नाक में आप डाल दोगे ना तो तुरंत उसकी नाक खुल जाएगी, जितनी भी कंजेशन है वो हट जाएगा और उसका नाक साफ हो जाएगा, वो अच्छे से सांस ले पाएगा और अच्छे से सो भी पाएगा। और आप एक और काम कर सकते हो, विक्स वेपोरैप जो आता है बेबी के लिए, वो वाला आप यूज़ कर सकते हो। उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है, मतलब उसका स्मेल हम बड़ों के जो विक्स आता है उसमें स्ट्रॉन्ग वाला जो स्मेल है वो वाला नहीं है, थोड़ा सा माइल्ड स्मेल है, आप वो यूज़ कर सकते हो। मतलब उसको ऐसे नाक में थोड़ा सा यूज़ कर सकते हो, ऐसे गले में यूज़ कर सकते हो, और चेस्ट पे और बैक साइड पे ना तो अच्छे से उसका मालिश करो। फिर उसको गर्म कपड़े पहना दो, इससे भी बहुत ज़्यादा मदद होती है, उसका नाक खुल जाता है और वो अच्छे से सो पाता है। खांसी का प्रॉब्लम भी नहीं होती है, मतलब इसको बहुत आराम मिलती है। और नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, इस टाइम बच्चा ना बिल्कुल भी मतलब सॉलिड नहीं खाना पसंद करता है, तो आप चाहो तो उसको लिक्विड दे सकते हो, जैसे आप जूस दे सकते हो या फिर सूप दे सकते हो। सूप थोड़ा सा गर्म दे दो, उसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल दो, तो फिर वो सर्दी खांसी के लिए अच्छा भी होता है। अगर आपका बच्चा फार्मूला मिल्क लेता है या फिर हेल्थ ड्रिंक लेता है तो फिर आप एक काम कर सकते हो, थोड़ा सा उसको गरम गरम ही पिलाओ, तो फिर उसको गले में थोड़ा सा आराम भी मिलेगी। और सर्दी खांसी में ये बहुत बच्चों को आराम भी देता है। और अगर चाहो तो आप हाँ, मैं जो करती हूँ, मतलब इस टाइम ना खाने की कुछ इच्छा भी नहीं होती है तो ज़्यादा से ज़्यादा बेबी फ्रूट्स लेना पसंद करता है, तो फिर मैं उसे फ्रूट्स भी देती हूँ। फ्रूट्स में ना गुआवा अगर दोगे तो वो टेस्ट के लिए अच्छा होता है, मतलब बेबी को अच्छा लगता है इस टाइम। और अगर आप राइस दे रहे हो तो राइस में आप राइस के साथ ना थोड़ा सा घी डाल के, जैसे घी भात बोलते हैं वैसा वाला आप बना सकते हो, तो फिर वो भी बहुत अच्छा होता है टेस्ट के लिए। इस टाइम में ना मुँह पे एक स्वाद बना देता है। और दीपांश को इस टाइम दूध भात लेना बहुत अच्छा लगता है, दूध भात भी ना टेस्ट को बहुत चेंज कर देता है, उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दो तो और भी अच्छा होता है। बट इस टाइम ना बच्चे को मतलब बनाना मत दीजिए, और हो सके तो उसकी रिप्लेसमेंट में आप गुड़ दे दीजिए, तो फिर आप ये सब यूज़ कर सकते हो। ये रहा मेरा 10 घरेलू नुस्खा जो मैं दीपांश के लिए मैं फॉलो करती हूँ, मैं आप लोगों के साथ भी मैंने शेयर किया है। अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो फिर आप ये अप्लाई कर सकते हो। आप शुरू से अप्लाई करोगी तो शायद आपको बेबी को लेकर डॉक्टर के पास भागना ना पड़े, बट आप ये 1 या 2 दिन तक ट्राई करो। इससे आपको नहीं कुछ काम हो रहा है तो फिर प्लीज़ आप तुरंत डॉक्टर के दिखाओ, क्योंकि ज़्यादा देर करना भी सही नहीं है बच्चों के लिए। हो सकता है उसके छाती में कंजेशन ज़्यादा हो, तो फिर आपको बेबी को डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, इंफॉर्मेटिव लगी है, तो फिर वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। खुद का ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। तब तक के लिए बाय बाय।